हाथी और गौरैया एक शांत जंगल में एक पेड़ पर गौरैयों का एक जोड़ा खुशी खुशी रहता था। एक दिन गर्मी से परेशान और क्रोधित एक जंगली हाथी जंगल में तांडव मचाते हुए आया। वह अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को नष्ट करता चला गया। बिना किसी कारण के उसने उस पेड़ को भी तोड़ दिया जिसमें गौरैयों का घोंसला था। घोंसले में रखे अंडे कुचल गए। मादा गौरैया दुख में रोने लगी। उसका दुख देखकर उसका मित्र एक समझदार कठफोड़वा बोला, मत रो, हम उस हाथी को सबक सिखाएंगे। गौरैया ने पूछा, लेकिन हम छोटे छोटे पक्षी इतने बड़े जानवर से कैसे लड़ सकते हैं? कठफोड़वा ने कहा, शक्ति से नहीं, बुद्धि से। कठफोड़वा अपने मित्र मच्छर के पास गया और उसे सारी बात बताई। मच्छर ने अपने मित्र मेंढक को बुलाया और तीनों ने मिलकर एक योजना बनाई। सबसे पहले मच्छर हाथी के कानों के पास भिनभिनाने लगा और उसका ध्यान भटकाया। हाथी ने आंखें बंद कर लीं ताकि वह इस आवाज का आनंद ले सके। तभी कठफोड़वा ने उसके आंखों पर चोंच मारकर उसे अंधा कर दिया। देख नहीं पाने के कारण घबराया हुआ हाथी जंगल में इधर उधर भटकने लगा। फिर मेंढक एक गहरे गड्ढे के किनारे जाकर तेज आवाज में टर्राने लगा। हाथी ने सोचा कि पास में कोई तालाब है और आवाज का पीछा करते हुए सीधे गड्ढे में गिर गया। जंगल फिर से शांत हो गया। कहानी से सीख, एकजुटता और चतुर योजना से कमजोर भी ताकतवर को हरा सकते हैं।